हेलो गाइस, नमस्कार। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टोरेक्स कफ सिरप के बारे में। दोस्तों, इस सिरप के यूज के बारे में बात करें तो इसका इस्तेमाल आप किसी भी प्रकार की खांसी को ठीक करने के लिए कर सकते हैं, चाहे वो आपकी सूखी खांसी हो या कफ वाली खांसी हो। इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करें दोस्तों, तो इसमें आपको डाइफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड के साथ में टेरपिन हाइड्रेट और अमोनियम क्लोराइड के साथ सोडियम साइट्रेट देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है सूखी खांसी को ठीक करने के लिए। दोस्तों, इसके प्राइस के बारे में बात करें तो 100 ml की बोतल आपको 150 रुपए के आसपास देखने को मिल जाती है और इसे टोरक्यू कंपनी के द्वारा बनाया जाता है।